तो हाय फ्रेंड्स, ये देखिए सब मजाक चल रहा था, चैलेंज चल रहा था। बड़ी लड़की ने ये मेरे भाई के लड़के को चैलेंज दिया था, बेसिकली नाक में लगाए देखते कौन ज़्यादा सीखता है। तो ये शर्त चालू हो गई थी दोनों में, आप देख सकते हो। आगे कंटिन्यू रहिएगा वीडियो में, तो देखते रहिएगा वीडियो, आपको पता चलेगा कि कौन कंपटीशन में ज़्यादा विनर हुआ है। ये मेरी बड़ी लड़की है, ये तो बहुत ज़्यादा सिंकी है, सिंग के बैठ गई। देख सकते हो आप, उसके आंखों में बहुत आंसू आए हैं, देख सकते हो। ये दोनों के हालत देख लेना, भाई बहन की कैसे हो गई सिंग के। तो आगे वीडियो में कंटिन्यू रहिएगा, आपको पता ही चलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो थोड़ी लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, कमेंट शेयर वीडियो को कर दीजिएगा प्लीज़। और कैसी लगी ये वीडियो, थोड़ी मजाक मस्ती और चैलेंज भरी तो